पिछली वीडियो में हमने देखा कि कैसे बाइक का किक स्टार्ट मैकेनिज्म काम करता है। आज की वीडियो में हम इलेक्ट्रिक स्टार्ट यानी सेल्फ स्टार्ट के बारे में जानेंगे। अब हम जिसे सेल्फ स्टार्ट कहते हैं उसे तकनीकी शब्दों में कहा जाता है बैक ड्राइव। अगर किसी भी उपकरण के आउटपुट से उसे स्टार्ट किया जाता है तो इसे स्टार्ट करने में यूज किए जाने वाले कंपोनेंट को कहते हैं बैक ड्राइव। आसान शब्दों में इंजन को स्टार्ट करने के लिए इंजन के आउटपुट यानी गियर्स से सेल्फ स्टार्ट को कनेक्ट किया जाता है, इसलिए इसे बैक ड्राइव भी कह सकते हैं। सेल्फ स्टार्ट भी किक स्टार्ट की तरह ही काम करता है। फर्क सिर्फ इतना है कि सेल्फ स्टार्ट में इलेक्ट्रिकल एक्चुएशन का उपयोग किया जाता है और आज हम इसी के बारे में जानेंगे। किक स्टार्ट के बारे में आपको जानना है तो ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वो वीडियो जाकर जरूर देखें। सेल्फ स्टार्टर 3 तरह के आते हैं, इलेक्ट्रिक, न्यूमेटिक और हाइड्रोलिक। ज्यादातर सभी कमर्शियल ऑटोमोबाइल्स में इलेक्ट्रिकल स्टार्ट का उपयोग किया जाता है। स्टार्टर मोटर एक परमानेंट मैग्नेट डीसी इलेक्ट्रिकल मोटर होता है जिसके ऊपर सोलेनॉइड स्टार्टर को माउंट किया जाता है। इन दोनों को कहा जाता है स्टार्टर किट। चलिए हम जानते हैं कि ये कैसे काम करता है। सोलेनॉइड के अंदर इसे कहते हैं प्लंजर। जब बैटरी से एक्सटर्नल करंट अप्लाई किया जाता है तो ये प्लंजर आगे जाता है, इसे ही कहा जाता है इलेक्ट्रिकल एक्चुएशन। सोलेनॉइड और मोटर को शिफ्ट फोर्क द्वारा एक दूसरे से जोड़ा जाता है। मोटर के ड्राइव शाफ्ट पे लगा रहता है स्टार्टर ड्राइव गियर जो शिफ्ट फोर्क से स्प्रैग क्लच द्वारा कनेक्टेड रहता है। जैसे ही प्लंजर आगे बढ़ता है तो शिफ्ट फोर्क भी आगे बढ़ते हुए स्टार्टर रिंग गियर को पुश करता है जो आगे जाके फ्लाई व्हील पे मौजूद स्टार्टर रिंग गियर से जुड़ जाता है। मोटर का शाफ्ट ऑपोजिट डायरेक्शन में ना घूमे इसके लिए स्टार्टर ड्राइव गियर स्प्रैग क्लच पे माउंट किया जाता है। यहाँ ध्यान से देखिए कि कैसे स्टार्टर गियर क्लच पे माउंट होता है। स्प्रैग क्लच 1 वे क्लच होता है जो मोटर शाफ्ट को उल्टी दिशा में घूमने से रोक के रखता है। एग्जाम्पल के तौर पे यदि कोई ड्राइवर इंजन स्टार्ट होने के बाद भी थोड़े समय के लिए अगर सेल्फ स्टार्ट को दबाए रखता है तो मोटर का शाफ्ट उल्टी दिशा में घूमने से डैमेज हो जाएगा। यहाँ स्प्रैग क्लच काम में आता है। इस एनिमेशन से आप समझ सकते हैं कि कैसे स्प्रैग क्लच काम करता है। लेकिन ये पूरा प्रोसेस जितना सरल दिखता है उतना होता नहीं। सबसे बड़ी दिक्कत आती है करंट की। अगर 12 वोल्ट्स बैटरी से स्टार्टर मोटर को चलाया जाए तो इससे बैटरी बहुत जल्दी ड्रेन हो जाएगी, तो पावर को बढ़ाने के लिए एक ट्रांसफार्मर की जरूरत होगी। सभी ऑटोमोबाइल्स में पहले से ही एक ट्रांसफार्मर जैसा उपकरण दिया जाता है जिसे कहते हैं इग्निशन कॉइल। इग्निशन कॉइल से 12 वोल्ट्स के वोल्टेज को 20 से 30,000 वोल्ट्स तक बढ़ाया जाता है। अब मोटर चलाने के लिए पावर तो आ गया, लेकिन इतना ज्यादा पावर अगर मोटर को दिया जाए तो मोटर जल जाएगा। इसलिए यहाँ स्टार्टर सर्किट का उपयोग किया जाता है। स्टार्टर सर्किट स्टार्टर किट में जाने वाले पावर को नियंत्रित करता है। साथ ही साथ ये इनर्शिया से पैदा होने वाले रिवर्स करंट से भी मोटर को बचाए रखता है। दूसरी समस्या आती है कि इतने हाई पावर को ट्रांसफर करने के लिए वायर्स का इस्तेमाल किया जाए तो वायर्स जल जाएंगे, इसलिए यहाँ उपयोग किया जाता है स्टार्टर रिले का। यहाँ जो आप देख रहे हैं ये एक इंडस्ट्रियल रिले है जिसका फंक्शन सेम रहता है। चलिए हम सिंप्लिसिटी के लिए एक बेसिक सा रिले लेते हैं। इस रिले में कुल 4 कनेक्शन रहते हैं जिसमें से 3 इनपुट और 1 आउटपुट है। 2 इनपुट में 12 वोल्ट्स की सप्लाई दी जाती है और बाकी बचे 1 इनपुट में इग्निशन कॉइल से आने वाली हाई वोल्टेज को, इसे कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कॉइल। जब 12 वोल्ट्स का वोल्टेज कॉइल में से पास होती है तब कॉइल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड तैयार करती है जो हाई वोल्टेज कॉन्टैक्ट्स को आपस में जोड़ देती है और इससे सर्किट कंप्लीट होते हुए हाई वोल्टेज स्टार्टर सर्किट में जाती है। कोई फिजिकल वायर्स के बिना केवल मैग्नेटिक फील्ड से ये कनेक्शन किया जाता है। इसलिए यदि कभी आपकी बाइक सेल्फ स्टार्ट नहीं हो रही है तो बैटरी पर शक करने से पहले एक बार स्टार्टर रिले को जरूर चेक करें। तो बैटरी से पावर आता है रिले में,
रिले के आउटपुट से जाता है स्टार्टर मोटर को। इन दोनों के बीच होता है कॉइल जो इग्निशन स्विच के ऑन करते ही काम करने लगता है। इग्निशन स्विच और स्टार्टर के बीच में लगाया जाता है न्यूट्रल सेफ्टी स्विच। कहिए कि आपकी बाइक फर्स्ट गियर में है और आप बाइक को स्टार्ट करते हैं तो न्यूट्रल सेफ्टी स्विच बाइक को स्टार्ट होने से रोके रखता है। ये एक सेफ्टी फीचर है जो मॉडर्न बाइक्स में इम्प्लीमेंट किया गया है। यदि आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो करें, जहाँ पे आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहेगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट सेक्शन में भी अपने व्यूज जरूर शेयर करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।